एक शांत गांव में एक बूढ़ा आदमी रहता था। नाम था हरिराम। लोग उसे साधारण समझते थे, पर उसका दिल बहुत दयालु था। एक दिन जंगल में उसे सुनहरी चमक वाला छोटा सा डिब्बा मिला। जैसे ही उसने खोला, उसमें से एक जादुई चिड़िया निकली। चिड़िया बोली, तुमने मुझे लालच के बिना आजाद किया, मांगो क्या चाहते हो। हरिराम ने कहा, मेरे गांव की सूखी धरती फिर से हरी हो जाए। चिड़िया आकाश में उड़ी, बादल घिर आए